विद्युत विभाग ने बिजली बिल जमा न करवाने वाले डिफॉल्टर उपभोक्ताओं के कनेक्शन काटने की कार्रवाई अमल में लाई है। 130 डिफॉल्टर उपभोक्ताओं के विद्युत विभाग ने बिजली बिल जमा न करवाने के चलते कनेक्शन काटे हैं, तो वहीं 150 से अधिक विद्युत उपभोक्ताओं को बिजली बिल जमा न करवाने को लेकर नोटिस जारी किए हैं। विद्युत विभाग के SDO रमेश चौधरी ने बताया कि विभाग को 30 लाख रुपए लंबित बिजली बिल विद्युत उपभोक्ताओं से वसूलना है, जिसको लेकर 150 विद्युत उपभोक्ताओं को नोटिस जारी किए गए हैं। उन्होंने बताया कि बिजली बिल जमा न करवाने वाले 130 उपभोक्ताओं के विद्युत कनेक्शन काटे गए हैं। 18 लाख रुपए बिजली बिल रिकवर किया जा चुका है। शिक्षा विभाग समेत IPH विभाग के पास भी विद्युत विभाग का बिजली बिल लंबित है। दोनों सरकारी विभागों को भी नोटिस जारी किए गए हैं। उन्होंने बताया कि शेष बिजली बिल वसूलने के लिए कनेक्शन काटने की कार्रवाई आने वाले दिनों में भी जारी रहेगी। ये बताना चाहूंगा कि नाहन में लगभग 150 के आसपास कंज्यूमर्स ऐसे थे जिनके लगभग 30 लाख के आसपास बकाया है बिजली बोर्ड की राशि, जिसमें से बिजली बोर्ड ने कार्रवाई करते हुए व कनेक्शन काटते हुए लगभग 130 के आसपास कनेक्शन काटे हैं, जिसमें हमें कम से कम 18 लाख के आसपास रिकवरी हुई है। और जिन्होंने पेमेंट कर दी है उनके कनेक्शन जोड़ दिए गए हैं, जिन्होंने पेमेंट नहीं किए उनके कनेक्शन आज भी कटे हुए हैं, और इसी तरह की कार्रवाई भविष्य में भी जारी रहेगी। और जो कनेक्शन जो लोग बिल जमा नहीं करेंगे उनके कनेक्शन आगे भी ऐसे ही कटते रहेंगे। जैसे आपने सरकारी विभाग की बात की, इसमें फिलहाल सिर्फ एजुकेशन विभाग ऐसा है जिसके थोड़ा बजट का इशू है, जो बिल जमा नहीं करवा पा रहे हैं ड्यू टू बजट। और IPH का था बट, लेकिन IPH की अभी लास्ट ही लगभग 5 करोड़ के आसपास पेमेंट आई है। मेरी लोगों से यही अपील रहेगी कि कृपया करके आप सब बिजली का बिल समय से जमा करवाएं, वो पेंडिंग बिल ना रखें, ताकि आप बिजली से वंचित ना रहें। पंजाब केसरी TV के लिए नाहन से दलीप सिंह की रिपोर्ट। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा Instagram पेज himachal.kesri।